आज तिवरिया को मारिए देंगे। बहुत दिन से मेरा घर को परेशान करके रख दिया है। जाकर ठंडा पानी डालकर मेरे को परेशान करके रख दिया है। साला इसको कौन मार दिया रे? इसको तो हम मारने वाले थे। सीआईडी को कॉल लगाना पड़ेगा, तो मर्डर हो गया साला। सर आप सीआईडी से बोल रहे हैं? आइए यहाँ पर जल्दी, खून हो गया है। मैं एसीपी प्रद्युमन सुबह 10 बजे से सुबह शाम तक गेट खुला रहता है। कभी भी कोई भी कहीं भी मर्डर हो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं 990011 पे। आइए। और अभी एक मर्डर का केस आया है और हम लोग अभिजीत और दया से मिलेंगे और उनके साथ जाएंगे ऑन द स्पॉट जगह पे। ये दया कहाँ गया भोंसड़ी के? जरूर श्रेया के साथ बिजी हो गए, इसको फोन लगाने दो। हेलो दया। जहाँ देखो ये साला एसीपी प्रद्युमन मेरे को परेशान करते रहे। केस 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 केस। हाँ सर बोलिए बोलिए। बीवी परेशान कर रही है आपकी, मेरे पास भेज दीजिए। अरे दया बीबी से नहीं परेशान है यार, केस आया है मर्डर का, जल्दी आओ तुम। सर आ रहे। अभी जीतवा को तो कॉल नहीं करते साला, खाली हम ही को करते रहता है। दया को तो कॉल कर दिए, आ जाएगा। ये अभिजीत भी आजकल बहुत परेशान रहता है। ये भी साला एक तो श्रेया के चक्कर में परेशान, एक पूजावा के चक्कर में परेशान। रुको इसको फोन लगाने दो। अरे अभिजीत कहाँ हो यार? जल्दी आओ, यहाँ मर्डर हो चुका है। आओ। ठीक। हाँ सर आ रहे हैं। अभी तो शुरू में किए थे, मतलब आ रहे हैं। साला जीवन भर कैसे के घोसड़ी के। चलो बेगम, हम तुम्हारे साथ केस सॉल्व करने। दया तो आ गया। आओ बे, साले ऐसे आ रहा है जैसे लग रहा है कितना बड़ा केस सॉल्व करके आ रहा है। जल्दी आओ। हाँ सर आ रहे। हाँ भोसड़ी के आ रहे। साला एसीपी या सुअर, एक भी केस खुद से सॉल्व नहीं होता है। साला हमको भी करने नहीं देता है। आज तो साला कैसे नहीं सॉल्व करेंगे। जीत भी आ गया। हेलो सर। हेलो सर। आ गए हो? सुनो मेरा बात, पहले मेरे को नहीं तोड़ना है, केस कहाँ केस है? बोले अभी सॉल्व करेंगे। केस है? हाँ दया जोश में रहोगे, थोड़ा जोश दिखाना वहाँ पे। जैसा कि हम बता रहे हैं कि हम एसीपी प्रद्युमन और ये है हमारे अभिजीत स्पेशल ऑफिसर 32910 इनका नंबर है। और ये है हमारे दया स्पेशलिस्ट दरवाजा तोड़। और हम दोनों जाएंगे इस केस को सॉल्व करने के लिए। और आप लोग देखते रहिए सीआईडी का आगे का एपिसोड। रुको, कहाँ भाग रहे हो? सर उधर मर्डर हो गया एक तो। मर्डर? सर लगता है आप ही की तरह बौखला गया है। बीवी इसकी परेशान कर रही है। बीबी से है? दया तुम ठीक से सुनते नहीं हो बात को। पहले सुनो, ये बच्चा बोल रहा कि मर्डर हो चुका है ना? कहाँ मर्डर हुआ है? इधर से। चलो ले चलो। आओ अभिजीत, तुम पीछे क्या कर रहे हो? सर ये देखिए। दया छुओ मत। अभिजीत और दया, इसका सांसें चल रही है हमको लग रहा है। हाँ सर। फेफड़ा में छेद हुआ होगा। इसका मर्डर हुआ कैसे? मुझे लगता है इसे कोई सांप ने काट लिया। सांप का देखो कहाँ पे काटा है सांप। सर वो कहाँ छुरे आप? इधर। नहीं सर, इसका लगता है किडनी में चाकू मार के घुसा दिया है। सर इसका मतलब इसके करेजे में किसी ने घुसा दिया है। इसका प्राइवेट पार्ट खोल के देखना पड़ेगा। अगर इसको सांप ने काटा है तो करेजे तक बात कहाँ से चली गई? सर आप बेरुबक एकदम। आप सर आप बुड़बके हैं क्या? इसका प्राइवेट पार्ट से क्यों खोल के देखेंगे? सीआईडी में काम कर रहे हैं किसी एरा में? अरे दया तुम मुझको बोलोगे? मैं तुम्हारा सीनियर ऑफिसर हूँ। लंड है मेरा सीनियर। आज के बाद आपके पास आईबो नहीं करेंगे, आप ही को तोड़ देंगे। किसी भी एपिसोड में दरवाजा होता ही नहीं है। देख रहा अभिजीत कैसे? दया कंट्रोल है। जैसे भी मूर्ख है लेकिन हमारे सीनियर है ना। सुनो, ऐसे बात करोगे मेरे से? ऐसे बात कर, पैसा लेके पढ़। आपने कैसे बोल दिया कि इसका प्राइवेट पार्ट खोल के अरे चेक तो करेंगे? मेरा मतलब है कि लाश को कैसे पता करेंगे कि उसको क्या काटा है? सर आपका कोई भी मतलब। सीनियर से ऐसे बात करोगे तो कैसे बात करे? हाँ बताओ। बेवकूफ जैसा बात करेंगे तो कैसे बात करे? आपके चलते से मेरा माल को आधा करके तो पता है लाश लाश कहाँ गया? तुम्हारे तुम दोनों का चक्कर